तो जैसे आप लोगों को पता है कि चेन में कुछ साउंड आता है, कटक कटक करे, कभी आगे आता है कभी पीछे आता है। एक्चुअली होता क्या है, जो चेन का जो लॉक होता है वो थोड़ा डैमेज हो जाता है, क्योंकि साल होता है तो डैमेज होना ही पड़ता है। और चेन ये उसका लॉक चेंज नहीं होता है, डायरेक्ट फुल चेन को ही चेंज करना पड़ता है। तो उसका लिए सबसे शॉर्टकट उपाय है कि जो बड़ा वाला जो चेन का लॉक दिखाई दे रहा है उसे आप उल्टा कर दीजिए, एक बार उल्टा करके यूज़ कीजिए, तब वो चेन गायब हो जाएगा। फिर कुछ दिन का बाद ज़रूर आएगा, लेकिन जैसे कि मेरा हुआ था कुछ महीने का बाद, कुछ 2-3 महीने का बाद आया फिर से साउंड। तो हमने क्या किया, जो छोटा वाला जो लॉक है उसे में फिर उल्टा कर दिया, तो उसके बाद साउंड फिलहाल गायब हो रहा है। तो देख सकते हैं क्या करना पड़ता है, फिर उल्टा करें, फिर अच्छे से तेल दीजिए, तो उसके बाद गायब हो जाएगा। गाइस थोड़ा सर्दी लग चुका है, कोई दिक्कत नहीं है, तो बोलने में भी तकलीफ हो रहा है। और बाइक का लुक देखिए, और फुल वीडियो चाहिए और इसे मॉडिफाई का कमेंट करके ज़रूर बताइए गाइस। तो गाइस आप लोग ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फटाफट 7K हिट करने वाला है गाइस। तो 7K में धमाकेदार वीडियो आने वाला है, और मैं बहुत दिन से वीडियो डाला नहीं हूँ, तो आप लोग को पता ही है, पहले वाला वीडियो तो देखा ही होगा क्या के लिए हमने वीडियो नहीं डाला, तो उसी कारण था। तो अभी रेगुलर करने की कोशिश करूँगा, तो आप लोग सपोर्ट कीजिए हमें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। 7K होने वाला है, तो 7K के बाद 10K ही जल्दी हिट करूँगा। और